लवन्या प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। लवन्या कोई आपको दिल से याद कर रहा है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। लवन्या मेरी जान प्लीज़ अपना फ़ोन उठाओ। लवन्या समन इज़ कॉलिंग यू। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है अदील और मैं लेकर आया हूँ लवन्या नाम की रिंगटोन। लवन्या आपको रिंगटोन कैसे लगी जी, मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर आप भी लवन्या नाम की रिंगटोन की तरह अपने नाम की रिंगटोन बनवाना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ वाले घंटी वाले बटन पर ज़रूर क्लिक कर दें ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे।